वेलकम फ्रेंड्स टू न्यू ब्रांड मोटर्स। आज हमारे पास आई है मर्सिडीज बेंज GL 350 2015 मॉडल गाड़ी है। इसमें कंसर्न है सस्पेंशन नॉइज और स्टीयरिंग रैक के नॉइज का। तो सस्पेंशन हम लोग रिप्लेस कर रहे हैं, लोअर आर्म्स वगैरह, और ये यहाँ पर आता है इसका स्टीयरिंग रैक। ये इलेक्ट्रॉनिक स्टीयरिंग रैक होता है, तो इसमें से नॉइज आ रहा है, तो हम लोग इसका स्टीयरिंग रैक रिप्लेस करेंगे। तो हमने आपको बताया था कि इसके स्टीयरिंग रैक का कंसर्न है, स्टीयरिंग रैक में नॉइज आ रहा है। तो हमने इसका ये पुराना कंसर्न जो रैक है गाड़ी पे से निकाला। अब ये नया स्टीयरिंग रैक मंगवाया हमने, अब ये इंस्टॉल होगा।